गहरे जंगल में एक नन्हा हाथी अकेला खड़ा था। उसकी आंखों में उदासी थी। वह अपनी माँ और झुंड को पुकारता रहा, लेकिन उसकी आवाज जंगल की खामोशी में खो गई। अचानक सामने एक घायल हिरण का बच्चा आ गया। नन्हे हाथी ने अपना दर्द भुला दिया। उसने हिरण को अपनी सूंड से सहारा दिया। दोनों साथ खड़े हो गए, जैसे एक नया रिश्ता बन गया हो। तभी दूर से हाथियों के झुंड की आवाज आई। नन्हा हाथी खुशी से उछल पड़ा, लेकिन उसने हिरण के बच्चे को छोड़ा नहीं। वह अपनी माँ और साथियों के पास लौटा, और हिरण का बच्चा भी उनके साथ साथ चल पड़ा। बीच में नन्हा हाथी था, और उसके साथ उसका नया दोस्त। हमें यह सीखने को मिला कि सच्ची दया सीमाओं को मिटा देती है और अनजाने दिलों को भी परिवार बना देती है।